वेलकम जी, वेलकम हो गया आपका मेरी न्यू वीडियो में। तो गाइस कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब लोग ठीक होंगे और खुश होंगे और आप सबकी दुआओं से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुश हूँ। तो गाइस आज की वीडियो भी रिक्वेस्टेड वीडियो ही है। दूसरे चैनल पे भी मैंने रिक्वेस्टेड वीडियो लगाई, इस पे भी मैंने सोचा कि आज दो रिक्वेस्ट पूरी कर देती हूँ। तो इसमें मैं करूँगी खांसी वाली वीडियो है, जो कि पता नहीं मुझे तो आती नहीं बट आपको पसंद है, इसलिए मैंने सोचा बना दूँ। भाई आप इतने दिनों से कह रहे हो, ओके जस्ट आपके लिए खांसी करने की ट्राई करती हूँ। वैसे ये रियल वाली जो खांसी होती है वो तो जब होती है फिर ही होती है, फिर ज़्यादा मज़ा आता है, लेकिन वो बहुत बुरी होती है। अब तो खैर मैंने झूठी मूठी करनी है, पता लगे उस चक्रों में मेरा गला खराब हो गया। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी यूट्यूब प्रोग्राम से रिक्वेस्ट होती है कि मेरी वीडियो में कोई हार्ड चीज़ शामिल नहीं होती, जस्ट व्यूअर्स को एंटरटेन करने के लिए, व्यूअर्स को हैप्पी करने के लिए, सोशल अवेयरनेस के लिए ऐसी वीडियोस बनाती हूँ। तो गाइस करते हैं वीडियो को स्टार्ट। ये हालत सच्ची में हो जाती है। ट्राई कर रही हूँ झूठी मूठी, सच्ची भी होगी। देखिए मेरी आंखों में आंसू आ गए। हाँ गाइस, जब मुझे रियल में खांसी लगती है ना, जब मेरी ऐसी आवाज हो जाती है, ओ अभी मुझे लग रहा है सच्ची में हो रही है। रुकती भी नहीं है। वो पंजाबी में कहते हैं कुत्ते खांग हो लग जाती मैनू, एडी पैड़ी। हाय यार, ये मुझे सच्ची में लग रहा है जैसे मुझे खांसी आ रही है। मुझे कहीं वीडियो बनाने के चक्कर में मुझे खांसी ना लग जाए। वैसे खांसी का क्या मजा आता है वीडियो देख के? पसंद है आपको खांसी? एक मिनट और करूंगी, उसके बाद एंड। मेरी आंतरें खींच गई गाइस। यहाँ पे पहले मेरे दर्द हो रही है और खांसी करके ना और ज्यादा होने लग गई है। देखे मेरी आंखें आंसू आ रहे हैं। बस हाय, सर भी दुखने लग गया, शोल्डर भी खिंच गया और गला तो बंद ही हो गया। देखा आपको मेरी आवाज़ से लग ही रहा होगा मेरी आवाज़ कैसे चेंज हो गई है ना। अब दुआ करें मेरे सच्ची में गला ना खराब हो जाए। तो आई होप आपको ये बहुत बहुत मज़े की वीडियो लगी होगी, आपकी पसंद की थी जिसने ये बनवाई है। यार मेरा तो गला ही बैठ गया। सही आवाज़ निकलो। नहीं कर रही। तो वीडियो अच्छी लगी तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दें, मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं एक न्यू अच्छी वीडियो में, तब तक अपना बहुत ज़्यादा सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा और दुआ कीजिएगा मुझे खांसी ना लग जाए सच्ची वाली। और अगर आप भी इस तरह की कस्टम वीडियो बनवाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मेरे फेसबुक पेज का लिंक है, वहाँ जाएं, उसको फॉलो कर लें, वहाँ मुझसे लिंक करें कस्टम वीडियो के लिए। तो गाइज मेरा गला दुखने लग गया।